Hello. In this video, we will try to draw this LED unit elevation in AutoCAD 2D. So let's start. Before started the drawing, you have to set the units. So same, we have to use this command, that's the unit. Here you have to use decimal if you are using a centimeter, you have a meter. Okay? If you are using a feet inches, then convert architecture and inches, and here you can change like a meter, centimeter. This may be aap log kaam kar rahe hain. So in this case I'm using architecture and then inches. Click OK. Now set the dimensions, D, enter, go to the modify and then click on primary units. Same, you have to set like a, in previous you set the architecture, then here you have to set it. In case you set that decimal, then here you have to same, but you have to choose the same units. Architecture, half, go to the text, text height, I'm using 3 inch. After that we can set agar upar niche hoga. Go to the lines, here I'm using a 1 and here I'm using a 2. Okay, and in this case you can change the size of your weight and go to here. Here I'm using a architecture tick. Okay, and then okay, close. So let's start with this dimension. For example, here I'm using height 10 feet, okay, and then width you can use according to your room. So in this case we can use like a 7 feet, you have it 8 feet. In otherwise, agar ye full wall pe hai, then you can consider 10 feet, you have it 12 feet, okay, according to design we can set, because this is only a reference picture. So first let's take a line. Normally एक ऐसी line लेते हैं, ठीक है? ऑर्थो को ऑन करके and then click here. ये मैंने randomly ली है. Here I'm not using any size. Offset 10 feet, ठीक है? Offset 10 feet. Enter. First click on this line and then drag your mouse और एक आएगा ऊपर, ठीक है? ये है 10 feet. जहाँ पे भी अपना 10 आएगा. Let me show you. DLI. Click here. Click and then second click. Now you can see it's a 10 feet. मतलब इस image का size छोटा है, then we can increase. Let me do. इसको करते हैं move. Select, normally click and then drag your mouse. तो ये उसी according बड़ी हो जाएगी, ठीक है? अब क्या है? ये मैंने लिया 10 feet है. इसको यहाँ से click करते हैं. अगर ये बहुत ज़्यादा बड़ी हो गई, then you can decrease. मतलब it's up to you कि हमें decrease करना है या फिर increase करना है. अगर ऐसे डिस्क्रीज नहीं हो रहा है, देन यू कैन यूज़ अ स्केल. एस सी एंटर, वन टाइम क्लिक ऑन स्क्रीन. आर ई एंटर, अगेन क्लिक एंड देन अगेन, मीन्स नाउ यू हैव टू क्लिक ऑन 2 times, ठीक है? नॉर्मल क्लिक करेंगे और अपने माउस को जैसे ही ड्रैग करेंगे, देन इट्स कम लाइक अ बिग एंड देन स्मॉल. ओके, नाउ लेट्स मूव इट. थोड़ा सा पास कर लेते हैं हियर, सो दैट ईजी हो जाए हमें बनाने के लिए. एंड नाउ यू हैव टू डू, अगर तो ये 12 फीट है, फॉर एग्जाम्पल कि वी आर यूजिंग लाइक 12 फीट के वॉल पे, ऑफसेट 12 फीट एंटर, यहाँ से यहाँ तक 12 फीट, ठीक है? सो नाउ वी हैव टू जॉइन दिस वन. हेयर आई एम यूजिंग एक्सटेंड कमांड, ई एक्स एंटर, सिलेक्ट योर लाइन, अगेन एंटर एंड देन क्लिक ऑन बोथ लाइन्स, ठीक है? दिस इज कॉल्ड द एक्सटेंड. मतलब जहाँ भी आपको लाइन को बड़ा करना है, देन यू कैन यूज दिस कमांड. सो हमारे पास एक अपने पास एक एरिया हो गया. Here we have to design this one. Okay. Next, you have to show this area. So here height. First you have to take a height. Okay. नीचे जो ये cutting है, this one. I'm using a 2 inch. Offset 2. Click on line and then drag your mouse again. Click. Okay. Enter. किसी भी command से बाहर आना है, then you can enter. Otherwise, use escape key. 2 inches आ गया. यहाँ से यहाँ तक we have to use the 1 feet 6 inches. ऑफसेट 1 feet 6 inches, कहाँ से? नीचे से ले रही हूँ. मीन्स वो 2 inch जो है वो 1/6 में ही इंक्लूडेड है. ओके, सो नाउ यू कैन सी ये लाइन हो गई. दिस लाइन इज डन एंड दिस लाइन इज डन ऑल्सो. अभी इसमें क्या है, वी हैव टू डिवाइड इट इंटू 3 parts. कितना था ये, यू कैन सी हेयर टू हेयर वी हैव 12, ठीक है? तो वी कैन डिवाइड लाइक 4, 4 एंड देन 4. ऑफसेट 4 feet, एंटर, क्लिक दिस लाइन, ड्रैग दिस लाइन एंड देन ड्रैग, ठीक है? सो वी हैव टू रेज, टी आर, एंटर, सिलेक्ट दिस लाइन, सिलेक्ट दिस लाइन. क्यों? हमें सेंटर में चाहिए और लाइन नहीं चाहिए.
Now enter and then select both lines. नहीं तो trim एक एक करके भी कर सकते हो, तो मैंने ये एक साथ कर दिया, ठीक है. Now we have to show these lines, क्योंकि इसमें क्या है कि हमें यहाँ से पता चल रहा है ये यहाँ पे we have a three drawers या फिर three panels which we have to decide. Okay. Next we have to draw this one. अब यहाँ से यहाँ तक if we get it that 1 feet 6 inches then you can see ये ज़्यादा से ज़्यादा 9 inch होगा, इससे ज़्यादा नहीं होगा, है ना. So again offset 9 inch and then enter. This part is done. अब अगर like a 12 feet है, we have to divide it into three parts. But जो three parts हैं उनमें difference है, ठीक है. अब 12 feet तो है, अब 12 feet को हम लोग कैसे डिवाइड करेंगे, यू कैन सी. अगर जो सेंटर वाला पार्ट है या ये जो वाइट फेस है ये ज़्यादा है कंपेयर टू बोथ, ठीक है. और अगर हम इन शेल्व्स की बात करें तो यहाँ पे कंपेयर टू बोथ ये चीज़ छोटी है, ठीक है. सो दिस वन यू कैन कंसिडर 1 feet 9 inches और 2 feet. सो आई एम यूजिंग ऑफसेट 2 feet यहाँ से यहाँ तक, ठीक है. सिलेक्ट एंड देन क्लिक और ड्रैग योर माउस. ये पोर्शन आ गया अपना 2 feet का. नाउ 10 feet बचा, ठीक है. इन 10 feet में नाउ यू कैन सी अगर दिस पोर्शन आई एम यूजिंग लाइक 3 feet 9 inches तो जितना भी बचेगा उसको यूज कर सकते हैं हम एज अ वाइट पार्ट, ओके. ऑफसेट 3 feet 9 inches एंड यू कैन यूज इट, ठीक है. यू कैन सी इट्स अप्रोक्सीमेटली इस लाइन के अकॉर्डिंग ही आ रहा है. अदरवाइज यू कैन कंसिडर लाइक 4 feet ऑल्सो. अगर 3 9 3 9 नहीं भी यूज करना देन यू कैन यूज इट लाइक 4 feet ऑल्सो. बट इन दिस केस आई एम यूजिंग 3 feet 9 inches. हमारे पास ये लाइन आ गई और इधर भी आ गया. सो नाउ वी हैव टू ड्रॉ दिस वन. ये जो पोर्शन है हम आप देख रहे हो 4 feet के साइज पे ही चल रहा है, ठीक है. सो हेयर आई एम यूजिंग अ लाइन यहाँ से एंड इरेज दिस एंड एक्सटेंड ई एक्स डबल एंटर सिलेक्ट एंड देन दिस. नाउ यू कैन सी, ठीक है. अगर इसको मूव करना है देन यू कैन डू इट एम एंटर लाइक दिस. यू कैन ऐसे मूव कर सकते हो, ठीक है. मैं इसको मूव नहीं करूँगी, मैं इसे ऐसे ही रखूँगी. अब इन दिस केस यू कैन सी अगर ये यहाँ से आ रहा है और इसको भी हमें एग्जैक्ट इस पोर्शन से ही मूव को करना है, मतलब लाइक उल्टा यू टाइप बनाना है, ठीक है. इसको मैं कर रही हूँ ट्रिम यहाँ तक एंड देन एक्सटेंड ई एक्स डबल एंटर सिलेक्ट. अब ये चीज़ आ गई. अब हमें इसके थिकनेस भी दिखानी है बिकॉज दिस इज शो लाइक कि बोर्ड है. तो यहाँ पे मैं जो यूज़ कर रही हूँ ऑफसेट 1.5 एंटर, ठीक है. ऑफसेट 1.5 टी आर डबल एंटर यहाँ से मुझे नहीं चाहिए एंड देन ट्रिम क्योंकि ये इसी के साथ ही ज्वाइंट है. तो हियर आई डोंट वॉन्ट शो एनी लाइन, ठीक है. ये पोर्शन बन गया अपना. नाउ यू कैन सी दिस पार्ट इज डन ऑन दिस फेस. यू कैन सी यहाँ पे भी थोड़ी थिकनेस दिख रही है हमें, राइट. और यहाँ से भी हमें थिकनेस ही दिख रही है. सो इन दिस केस आई एम यूजिंग अ 0.75 बिकॉज दैट्स अ स्टैंडर्ड साइज ऑफ बोर्ड. यू कैन इफ यू हैव आइडिया कि 0.75 का बोर्ड दिख देखने जो मैं यूज़ कर रही हूँ इस केस में अंदर को, ठीक है. ट्रिम डबल एंटर एंड देन ट्रिम द एक्स्ट्रा लाइन जितनी भी है. यहाँ से मुझे ट्रिम करना है बिकॉज आई डोंट वॉन्ट दैट पार्ट क्योंकि ये और वो एक्स्ट्रा है. अब यहाँ से तो नीचे कर लिया. यू कैन सी हियर अपर साइड थोड़ा सा ज़्यादा है, ठीक है. इन दिस केस आई एम यूजिंग 2 inches ऑफसेट ओ एंटर 2 enter. नाउ टी आर डबल एंटर एंड देन ट्रिप. यू कैन सी, ठीक है. दिस पार्ट इज डन. बट नाउ यू कैन सी फर्स्ट सेकेंड एंड थर्ड लास्ट अपर फर्स्ट सेकेंड एंड थर्ड जो 3 shelves हैं ये अपना इक्वल साइज पे हैं. नीचे वाले जो है वो बड़ी है, ठीक है. सो लाइक दिस यू कैन डू इट. इसको मैं यूज़ कर रही हूँ. टोटल एरिया जो अपने पास है अप्रोक्सीमेटली 8 feet 6 inches है, ठीक है. तो यहाँ से इनको हम ले लेते हैं 1 feet 3 1 feet 3 and 1 feet 3. लेट्स टेक कितना आता है 1 feet 3 inches. इट्स टू स्मॉल. ओके 2 4 6 ओके 1 6 लेते हैं. दैट विल बी फाइन. 1 feet 6 inches 1 6 1 6 एंड देन 1 6. यू कैन सी अभी जो नीचे वाला पार्ट है
That's, let me check. Okay, it's a 3 9, so we can do one more thing. 1 6 liya hai, then we can consider as a 3 3 inches more. 3, I'm just moving, theek hai? I'm enter and then 3, that's it. Ab inki shelves ki bhi thickness dikhani hai, then we have to take a 0.75 0.75 0.75. now you can see जो ये हैं ये इसी के ही मटेरियल से है, देन वी हैव टू इरेज. बट इस केस में क्या है, बिल्कुल इसके साथ नहीं है, तो थोड़ा सा वो अंदर हट गया है. इफ़ इन दिस केस जो ये चीज़ है, ठीक है, अगर 1 फिट है तो इसकी जो शेल्स होगी वो 9 इंचज होगी, ठीक है. दैट्स वाई आई एम शोइंग दी स्लाइस, मीन्स इसके और इसके इसके लेवल में थोड़ा सा फ़र्क है. ओके, नाउ लेग. नेक्स्ट वी हैव टू ड्रॉ दिस ग्रूव्स, ठीक है. उसमें हम लोग क्या करेंगे, नॉर्मली यू कैन शो लाइक लाइन्स जितनी भी है. ओके, दिस इज़ अ 1 फिट 9 इंचज, ठीक है. अगर 1 1 इंच के ग्रुप्स हैं या 1 इंच की अपनी पैनलिंग है, देन यू कैन शो दैट. अगर आप बना रहे हो लाइक 1 इंच 0.75, देन यू कैन डू दैट. लेट मी शो यू इफ़ यू आर यूजिंग ऑफसेट 1 इंच. अब अगर ऐसा है तो इसको ऐसे ही शो करेंगे, ठीक है. इन केस आपके पास है ऑफसेट 2 इंच एंड ऑफसेट 0.75, तो आप इसको ऐसे शो करोगे, ठीक है. ऑफसेट 2, अगेन ऑफसेट 0.75. सेम आपको यही पैटर्न को यूज करना है, मतलब अकॉर्डिंग टू योर डिजाइन यू हैव टू सेट द लाइंस. बट इन दिस केस आई एम यूजिंग लाइक 2 2 इंचेस ऑफसेट 2, ठीक है. ऐसे यू कैन यूज इट, अदरवाइज यू कैन डू मोर थिंग. अगर इतना हो गया है सिलेक्ट कीजिए, कॉपी करो, यूज 1 पॉइंट एंड देन अगेन नेक्स्ट पॉइंट, ठीक है. ऐसा भी यू कैन डू इट, बट इन दिस लास्ट ऑफसेट आई एम यूजिंग 0.5. रीजन क्योंकि यहाँ पे 2 इंच था और यहाँ पे थोड़ा सा फर्क है, ठीक है. दैट्स वाई आई एम यूजिंग दैट. अब ये चीज़ अपनी बन गई है, यू कैन सी दिस वन इज डन. ये वाला चीज़ भी बन गई है. अब हमें बनाना है ये सेंटर पार्ट. सो यू कैन सी अगर हमने इसको 9 इंचेस लिया, इट्स 1 फिट 6 इंचेस, ठीक है. जो ये पोर्शन रहेगा मैं इसको कंसिडर करूँगी एज अ 1 फिट 9 इंचेस. इस पोर्शन से ऑफसेट 1 फिट 9, एंटर, क्लिक हियर एंड देन क्लिक ऑन दिस, ठीक है. ये चीज़ आ गई. अब इस केस में कितना अंदर जाएगा, आई एम यूजिंग अ 3 फिट 9 इंचेस ना, तो यहाँ से भी मैं जो यूज़ कर रही हूँ 1 फिट 9 इंचेस ही यूज़ कर रही हूँ जो उसके अंदर जाएगा. सो लेट मी टेक अ लाइन, अदरवाइज यू कैन यूज दिस वन. इसी को हम लेते हैं XL लाइन फॉर रेफरेंस, क्लिक, क्योंकि ये बड़ी है तो हमें इजीली पता चल जाएगा. ऑफसेट 1 फीट 9 इंचेस एंड देन क्लिक हियर, ठीक है. अब जो ये लाइन है यहाँ से एक्सटेंड EX, एंटर, इसको सिलेक्ट करेंगे, अगेन एंटर एंड देन क्लिक हियर. नाउ वी गेट टू नो कि ये लाइन यहाँ तक आ रही है, ठीक है. तो इसको हम क्या करेंगे, इरेज TR, अदरवाइज यू कैन यूज अ रेक्टेंगल ऑल्सो. या तो इसको ट्रिम कर दो, नहीं तो रेक्टेंगल. लेट मी शो दैट कि वो कैसा करते हैं, ठीक है. अब इतना पोर्शन, ये चीज़ आ गई हमारी. अब इस यहाँ से यहाँ तक, अब या तो अप्रॉक्सीमेटली ऊपर से हम एक लेंगे कि ऊपर से मुझे जोड़ना है 2 फीट, ऑफसेट 2 फीट, एंटर, यहाँ से यहाँ 2 फीट, ठीक है. नाउ यू हैव टू टेक अ रेक्टेंगल REC. लेट मी शो यू कि मैंने क्यों किया, फर्स्ट पॉइंट एंड देन सेकेंड पॉइंट. नाउ यू कैन सी अगर मैं इनको सिलेक्ट कर रही हूँ तो ये एक एक सिलेक्ट हो रहे हैं, ठीक है. अगर मैं लाइन को सिलेक्ट कर रही तब भी एक एक सिलेक्ट होता और मुझे नहीं समझ आता कहाँ पे कौन सी लाइन है. दैट्स व्हाई आई एम यूजिंग अ रेक्टेंगल. अब अगर मैं इसको सिलेक्ट कर रही हूँ, देन आई हैव टू नो कि हाँ भाई ये पूरा है एंड देन दिस पार्ट वी हैव टू ट्रिम, ठीक है. दैट्स व्हाई यू हैव टू यूज अ रेक्टेंगल, अदरवाइज यू कैन यूज अ पॉली लाइन. इरेज दिस पार्ट, ठीक है, एंड दिस लाइन ऑल्सो. TR, एंटर, select your rectangle, again enter and then select your lines, ठीक है. Now this part is done. हमारे ये groups भी तैयार हैं, last portion white वाला भी तैयार है, और ये अपनी LED unit जहाँ पर लगेगा वो place भी अपना ready है. So next you have to write the levels, ठीक है. Levels कैसे, मतलब you can see here. अब जो ये ग्रोव्स हैं वो थोड़ी सी बाहर निकली हुई है, देन यू हैव टू सेट द साइज. लेट मी शो यू कि हाउ यू हैव टू राइट. इन दिस केस आई एम यूजिंग अ लीडर, यू कैन क्लिक, ठीक है. यहाँ क्लिक करेंगे एंड
यहाँ. हियर यू हैव टू राइट, फॉर एग्जाम्पल इन दिस केस आई एम यूजिंग प्लस माइनस ज़ीरो. हियर वी हैव अ सिंबल एंड यूज प्लस माइनस ज़ीरो. ठीक है, अब क्या मटीरियल है देन यू कैन मैंशन. फॉर एग्जाम्पल हेयर आई एम यूजिंग अ प्लाईवुड, प्लाईवुड. ओके, एंड साइज, इसका जो हमें साइज लेना है सिलेक्ट एंड देन क्लिक हेयर एंड पॉइंट्स देख लेते हैं कितना आता है. 0.5 या फिर 1.5, एंटर. फाइन, अदरवाइज यू कैन यूज और इंक्रीज या फिर डिक्रीज अकॉर्डिंग टू योर स्क्रीन. 2 inches इन, ठीक है, ये चीज़ आ गई. इन केस नाउ दिस टाइम यू कैन सी, इन केस यू आर नॉट गेटिंग योर एरो साइज परफेक्टली, मतलब यहाँ पे बहुत छोटा आ रहा है, चेंज करना है, देन यू कैन यूज अ प्रॉपर्टीज, प्रॉपर्टीज में जाके देन यू कैन यूज अ चेंज द एरो साइज. ठीक है, अब मैंने इसमें क्या किया, प्लस माइनस प्लाईवुड आ गया. अगेन यू हैव टू सिलेक्ट, इसी को हम कॉपी करते हैं. अगेन एंड अगेन आई डोंट वॉन्ट टू डू दैट. अब इस केस में जो आएगा मेरा यहाँ से, ठीक है, इसका लेवल अपना जो है वो यहाँ से भी ज़्यादा है. ठीक है, तो इन दिस केस आई एम यूजिंग लाइक अ 3 inch. ठीक है, सो डबल एंड देन राइट अ प्लस, कि वो अप है, सो यू हैव टू राइट अ प्लस 3 inches. ठीक है, यहाँ भी मैं यूज़ कर रही हूँ प्लाईवुड, बट इन दिस केस यू कैन राइट लाइक अ वाइट लेमिनेट. ठीक है, अदरवाइज वाइट डिको पेंट, वट एवर यू आर यूजिंग मटीरियल देन यू कैन मैंशन. एंड नेक्स्ट कॉपी, मूव इट. अभी मुझे कहाँ दिखाना है, वी हैव टू शो ऑन दिस फेस ऑन ग्रुप्स. अब जो ये है ये भी थोड़ा सा ऊपर है, बट इन दिस केस आई एम यूजिंग अ 1 inch. ओके, सेम आई एम यूजिंग अ प्लाईवुड एंड हियर यू हैव टू मेंशन योर ग्रूव्स साइज. ठीक है, फॉर एग्जांपल यू कैन यूज लाइक 2 inches. अब इन दिस केस आई एम यूजिंग अ 2 inches ग्रूव्स, देन यू हैव टू मेंशन. लेट मी शो यू हाउ यू कैन मेंशन. एंटर, सेंटर टू सेंटर 2 inches. सो हियर यू हैव टू गेट दैट सेंटर लाइन, सेंटर टू सेंटर लाइक सिंबल यूज कर सकते हो, अदरवाइज यू कैन राइट लाइक C/C सेंटर टू सेंटर 2 inches. ओके सॉरी, 2 inches. नेक्स्ट वी हैव टू मेंशन CO, एंटर. इन दिस केस वी हैव टू मेंशन दिस साइज. मूव योर माउस एंड देन क्लिक हियर दिस एरिया. अब ये भी सॉरी, अब ये भी थोड़ा बाहर है, यू कैन से. ठीक है, अब ये हमें कितना रखना है, यू कैन डू वन थिंग. अब अगर ये टॉप से हम देखेंगे दैट्स 1 feet 6 inches. ठीक है, या तो 1 feet 6 inches रखोगे, नहीं इस केस में हम लोग कर सकते हैं कि 1 feet 3 inches एंड इट्स अ 9 inches या इट्स अ 1 feet. ठीक है, ऐसा हम लोग कर सकते हैं. You don't need to mention the grooves. ठीक है, अब यहाँ पे प्लस 1 feet 3 inches तो आ गया, बट इन दिस केस इट्स अ वुड ना, इट्स नॉट लाइक अ प्लाईवुड तो नहीं यूज़ कर रहे. अगर हमें करना है देन यू कैन मैंशन लाइक जिप्सन बोर्ड. ठीक है, इन दैट केस वी कैन यूज इट, अदरवाइज यू कैन राइट लाइक प्लाईवुड. ठीक है, एंड नेक्स्ट यू हैव टू मैंशन हेयर ड्रॉर. ठीक है, इफ यू हैव, अगर ओपन शेल्व्स है देन यू हैव टू मेंशन, इफ देयर इज अ ड्रॉर्स देन यू हैव टू मेंशन. ठीक है, सो एंड अकॉर्डिंग टू योर लाइक अ स्पेस यू हैव टू मेंशन योर एवरी सिंगल डिटेल. सो लेट्स मेंशन हियर ड्रॉर्स. ठीक है,
something left. This. Open shells, you have to mention that open shells if you have. ठीक है, मतलब every single detail we have to mention. In this case, you can mention like मैंने जैसे use किया 0.75 inches वाला board. जितनी ज़्यादा हो सके उतनी ज़्यादा आप लोगों को डिटेल देनी है. ठीक है, ओके, इसको थोड़ा मूव करते हैं बिकॉज वी हैव टू मेंशन कि ये वाला पोर्शन जो है दिस वन फॉर LED TV. दिस पोर्शन, सो लेट्स मूव मींस अकॉर्डिंग टू एरिया वी हैव टू सेट ऑल डिमेंशन. Space for LED. And if we have any cove lighting, for example, here you have to mention, then you can do it. Let me show कैसे करते हैं. Offset 1 inch यहाँ पर मैंने लिया. ठीक है, in this case we have to show like a dotted. Click here. If you don't have hidden line, click on other and then load. ठीक है, यहाँ पर मैं use कर रही हूँ hidden line. Where is the hidden? Okay, hidden. This one. Hidden next to, okay. Then click okay. Select, go to the line and then select your lines. This one, and then here we have to mention that cove light. इसको थोड़ा move करते हैं, मतलब easily दिख जाए line भी and then वो space भी. You have to mention all single details. For example, in this area you are using a 3 feet 9 inches, it's a 6 feet 3 inch, and then 2 feet. ठीक है, टेक्स्ट का हाइट अगर बड़ा है, गो टू द डायमेंशन स्टाइल, मॉडिफाई टेक्स्ट, एंड देन हेयर यू हैव टू चेंज इट. फॉर एग्जाम्पल, हेयर आई एम यूजिंग 2 inches, मुझे थोड़ा बड़ा लग रहा था. ओके, दिस द फाइल. Again, DLI, click here. Because we have to mention this area, ना? या तो इसके अंदर शो करोगे, नहीं तो इसके बाहर. And here we have to mention जितना भी हमें एरिया लेना है, मतलब जितनी भी आप इजी सारे डिमेंशन देंगे, ठीक है, दैट विल बी लाइक अ वर्किंग ड्राॅइंग. क्योंकि वर्किंग ड्राॅइंग में हमें हर सिंगल ड्राॅइंग को देना होता है. ओके, अगेन क्लिक हियर टू हियर, क्योंकि यहाँ से भी हमें 9 inches का लिया था प्लेटफॉर्म. एंड नेक्स्ट वी हैव 1 feet 4 inches, क्योंकि हमें जो लास्ट में हमने स्कर्टिंग लिया उसको भी शो करना है 2 inches. ठीक है, फाइन. अब नेक्स्ट वी हैव टू मेंशन फुल, क्योंकि हमें इसका भी चाहिए ना, 8 feet 6 inches. क्लिक हियर टू हियर, इसको बिल्कुल इसी के साथ टच करना है. नाउ यू कैन सी दिस पार्ट इज डन. यहाँ से भी अपना हो गया है. अब इधर से हमें अपनी शेल्फ्स की साइज भी देना है, एंड देन नीचे से हमें इंट्रोस का भी देना है. अब ऐसा अंदर भी दे सकते हो, बट मैं यही आपको सजेस्ट करूँगी बाहर ही दें. ओके, नेक्स्ट वी हैव टू मेंशन हियर. यहाँ से स्कर्टिंग का देने की जरूरत नहीं है, क्योंकि हमने एक साइड दे दिया ऑलरेडी. ठीक है, बट इन दिस के यू कैन सी हमारे टेक्स्ट है, तो कोशिश करो कि उसके अंदर ही आए. अब अगर इन ऐसी कुछ प्रॉब्लम है कि टेक्स्ट के ऊपर आ रहा है, तो वी हैव टू मैनेज. ठीक है,
अब 0.75 वैसे तो हमने लिख दिया है, बट वी हैव टू मेंशन हियर. अब ये मैंने 0.75 दिया था, बट हियर यू कैन सी यहाँ पे कितना आ रहा है, 1 इंच. सो गो टू द डायमेंशन स्टाइल, मॉडिफाई एंड इन प्राइमरी यूनिट्स वी हैव टू सेट. ठीक है, कैसे किया था, कितना किया था, इफ़ यू आर यूजिंग अ 0.75 या फिर 0.3, देन नाउ यू कैन सी कि अपने पास सही डायमेंशन आ रही है. ठीक है, फर्स्ट एंड देन क्लिक हियर, क्योंकि यहाँ से हमें जितना भी मिलेगा देन वी हैव टू सेट दैट अकॉर्डिंग टू दैट. अब ये मेरा 3 फीट है, थोड़ा सा ज़्यादा है, देन वी हैव टू सेट दैट थिंग. अब मैं क्या करूँगी, इसको मूव कर देते हैं, मूव इट हेयर टू हेयर, क्योंकि हमें वर्किंग ड्राइंग में एग्जैक्ट वही डायमेंशंस देनी होती है सो दैट दे कैन फॉलो इजीली. अब इस केस में ऐसे क्यों आ रहा है, क्योंकि हमने तो इसको लिया था 1 फीट 9 इंचेस, बिकॉज जो हमने इसका 0.75 लिया वो इसी के अंदर लिया है, दैट्स वाई. सी 2 इंचेस हैं और यहाँ से है अपना 1 फीट 9 इंचेस, एंड अगेन 0.75. ठीक है, 0.75 को सेम ही आएगा, बट इन दिस केस हमने क्या लिया, इसी में से लिया. अब वी हैव वन ऑप्शन, या तो हम इसको मूव कर सकते हैं, लेट मी शो यू कैसे मूव कर सकते हैं. यहाँ से यहाँ रखेंगे इसको, ठीक है, दिस वन एस एंटर, यहाँ से सिलेक्ट करेंगे कितना जितना हमें चाहिए 0.75, सो दैट वी गेट लाइक एक प्रॉपर डायमेंशन मिल जाए. अब हर केस में अगर हम स्टैंडर्ड साइज से बाहर जाएंगे देन वो बनाने वालों के लिए भी प्रॉब्लम क्रिएट करेगा. डोंट डू डैट कि लाइक एक ड्राइंग बन गया है दैट्स फाइन, नो, जस्ट थिंक अबाउट दैट पीपल जिनको वो बनाना है. ठीक है, वो डिज़ाइन भी अपना बनना चाहिए. मैं 0.75 ले रही हूँ, सो दैट वी आर गेटिंग 1 फिट 9 इंचेस. सो इन दिस केस वी आर गेटिंग 2 फिट 10 इंचेस, इट्स फाइन. अब 10 में कोई प्रॉब्लम नहीं होगा, लेकिन वो जो माइनस 0.75 कम हो रहा है, ज़्यादा हो रहा है, तो उसमें थोड़ी प्रॉब्लम आ सकती है. ठीक है, सो इन दिस केस यू कैन मेंशन लाइक डिको पेंट या फिर वाइट लैमिनेट. ठीक है, एंड देन इन दिस केस यू कैन मेंशन लाइक, अब यहाँ से तो बिल्कुल ही हमने जो प्रॉपर डायमेंशंस दी थी, ठीक है, वो चीज़ आ गई है. अब अगर मैं हमने यहाँ पे प्लाईवुड यूज़ किया, देन यू कैन लाइक राइट फिनिशिंग विद द लैमिनेट, वाइट लैमिनेट. ठीक है, मतलब ऑल डायमेंशन या फिर और डिटेल यू कैन मेंशन इफ़ यू हैव, एंड एवरीथिंग इज़ फाइन. ओके, ये डायमेंशन हमारी रहती है DLI, ये पोर्शन हमने जो लिया इसको मैं यहीं शो कर रही हूँ. ठीक है, लाइक दिस, ये डायमेंशन अपनी यहाँ से आ गई है 1 फिट 9 इंचेस, ऊपर से भी आ गई है, देन इट्स अ फाइन. ठीक है, एंड यू कैन ड्रॉ लाइक अ आइसोमेट्रिक व्यू ऑल्सो, सेम ड्राइंग में भी बना सकते हैं, बट अदर ड्राइंग में भी बना सकते हो इफ़ यू वांट टू शो दैट. अदरवाइज इसी को हम लाइक शो कर सकते हैं अपने क्लाइंट के लिए या कैसे भी, बट इन दिस केस यू कैन डू वन मोर थिंग. इसमें आपको हैचिंग यूज़ करना है, देन यू कैन यूज़ इट एज अ पिक्चर हैच. ओके, थैंक यू. ऑल डिटेल वी आर गेटिंग. इन केस कुछ मिस हो गया हो देन सॉरी फॉर दैट, बट मैंने अपनी तरफ से पूरा किया. थैंक यू.